हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग लर्न मेकिंग नोट्स। तो नोट्स किस तरह प्रिपेयर करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल लर्न अबाउट इंट्रोडक्शन ऑफ द मेकिंग नोट्स। नोट मेकिंग इज एन एडवांस्ड राइटिंग स्किल विच इज एक्वायरिंग इंक्रीज इंपॉर्टेंट ड्यू टू नॉलेज एक्सप्लोजन। देर इज़ ए नीड टू रिमेंबर एटलीस्ट द मेन पॉइंट्स ऑफ गिवन सब्जेक्ट। मेकिंग नोट्स इज ए कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी विच कंबाइंस सेवरल स्किल्स। हाउ टू मेक नोट्स, सबसे पहले नोट्स हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको एक बड़ा सा पैराग्राफ पैसेज दिया गया होगा, उसको आपको प्रिपेयर करना है। और फिर उसके बाद हेडिंग, व्हाट इज़ द मेन आइडिया ऑफ द पैसेज, फ्रेम ए हेडिंग बेस्ड ऑन द सेंट्रल आइडिया एंड राइट इन इट, एंड राइट इट इन द मिडल ऑफ द पेज। इसको थोड़ा पेज के बीच में लिखना है। अब स्टूडेंट्स एक एग्जांपल लेते हैं जिससे आपको नोट्स मेकिंग है वो इजी हो जाए कि किस तरह से हम उसको प्रिपेयर करना है। यहाँ पे देखिए पैराग्राफ है, रीड द फॉलोइंग पेसेस एंड प्रिपेयर नोट्स फॉर द सेम। ये पूरा पैराग्राफ रीड करना है। ऑकेजन सेल्फ मेडिटेशन हैज़ ऑलवेज बीन पार्ट ऑफ नॉर्मल लिविंग। द मेकिंग एंड सेलिंग ऑफ ड्रग्स हैज़ ए लॉन्ग हिस्ट्री एंड इज़ क्लोजली लिंक्ड लाइक मेडिकल प्रैक्टिस इट्सेल्फ विथ बिलीफ इन मैजिक। ओनली ड्यूरिंग द लास्ट 100 years और सो ड्यू टू डेवलपमेंट ऑफ साइंटिफिक टेक्निक्स diagnosis has become possible. The doctor is now able to follow up the correct diagnosis of many illness with specific treatment of their cause. In many other illness of which the cause remain unknown, he is still limited, like the unqualified prescriber to the treatment of symptoms. The doctor is trained to decide when to treat symptoms only and when to attack the cause. This is the essential difference between medical prescribing and self-meditations. The advance of technology has brought about much progress in some fields of medicines, including the development of scientific drug therapy. In many countries, public health organization is important and people's nutritional standards have risen parallel with such beneficial trends are two which have an adverse effect. One is the use of high pressure advertising by the pharmaceutical industry, which has tended to influence both patient and doctors and had led to the overuse of drugs generally. The other is emergence of eating, insufficient sleep, excessive smoking and drinking. People with disorders arising from false habits such as these, as well as from unhappy human relationship, often resort to help meditation, and so add the taking of pharmaceuticals to the list. Advertisers go to great lengths to catch this market. Clever advertisers is aimed at chronic sufferers. They will try anything because doctors have not been able to cure them. They can induce such faith in a patient's particular. It's steeply priced advertisement are also aimed at people suffering from mild complaints, not complaints, it's complaints such as simple cold and cough, which clear up by themselves within a short time. These are the main reason why laxatives, indigestions, remedies, painkillers, cough mixtures, tonic, vitamin and iron tablets, nose drops, ointments and many other preparations are found in quality in many households. It's doubtful whether taking these things ever improves a person's health. It may even make it worse. Worse because the preparations may contain unsuitable ingredients. Worse because the taker may become dependent on them. Worse because they might be taken in excess. Worse because they cause the poisoning. And worst of all, become symptoms of some serious underlying cause may be asked, and therefore medical help may not be sought. Self-diagnosis is a greater danger than self-meditation. तो ये हमने पढ़ा, तो इससे हमें देख के पता चला कि पूरा पैराग्राफ हमें पढ़ने के बाद पता चला कि किसके बारे में बताया कि इंसान को है वो सेल्फ मेडिटेशन
करना चाहिए, वो हमारी लाइफ का बहुत बड़ा पार्ट है। इसकी बजाय डॉक्टर्स के पास जाने से, बहुत सारी पेन किलर या अलग जो रेमेडीज़ है वो करने से अच्छा है कि इंसान है वो अपना सेल्फ मेडिटेशन करे। तो ये पूरा पढ़ने के बाद हम इस कंक्लूजन पे निकले हैं कि किस तरह से हमें इसको एज ए नोट्स प्रिपेयर करना है। तो देखिए इसका आंसर है वो करते हैं। सुटेबल टाइटल देना है सेल्फ मेडिटेशन। तो सबसे पहले सेल्फ मेडिटेशन में क्या आएगा, ए पार्ट ऑफ नॉर्मल लिविंग लास्ट 100 ईयर्स, एडवांस इन डायग्नोस्टिक्स टेक्नोलॉजी, डॉक्टर रिक्वायर फॉर डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज, सेल्फ मेडिटेशन डिफर फ्रॉम मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन, कि सेल्फ मेडिसिन है वो बहुत बेटर होता है। उसके बाद दूसरा पॉइंट बना के निकलना है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट इन मेडिसिन। फर्स्ट ड्रग थेरेपी, सेकेंड इम्प्रूवमेंट इन पब्लिक हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एंड इंक्रीजिंग इन न्यूट्रिएंशियल स्टैंडर्ड्स, थर्ड है क्लेवर एडवर्टीजिंग बाई फार्मेटिकल्स कंपनीज, फर्स्ट होगा टेक एडवांटेज ऑफ पीपल्स नीड एंड क्रॉनिक सफर्स, माइल्ड कंप्लेंट्स लाइक कोल्ड एंड कफ, फॉल्ट लाइफ स्टाइल जैसे लैक ऑफ एक्सरसाइज और ईटिंग और स्ट्रेस रहना, अनहैप्पी रिलेशनशिप एट्सेट्रा। उसके बाद फोर्थ है डेंजर्स ऑफ सेल्फ मेडिटेशन। अब देखिए इसके भी कुछ डिसएडवांटेज हो सकते हैं। प्रिपेशंस कंटेन्स अनसुटेबल इंग्रेडिएंट्स, टेकर बिकॉम डिपेंडेंट, टेकर कंज्यूम मेडिसिन इन एक्सेस, कि ज़्यादा दवाइयाँ लेने से भी इंसान है वो उसको हार्म होता है। प्रिपेशंस मे कॉज पॉइजनिंग, रियल कॉज ऑफ इलनेस गेट्स सप्रेस्टेड और अनट्रीटेड। तो इस तरह चार ने सेल्फ मेडिटेशन का ये जो नोट्स मेकिंग है वो हमने कंप्लीट किया। इसको जो हमारा पेज है उसके मिडल में थोड़ा लिखना होता है। तो इस तरह से एग्ज़ाम में आपको पूरा ये दिया गया होगा एक पैराग्राफ, उसमें से पॉइंट निकालने हैं और एक सुटेबल टाइटल देना है। ओके स्टूडेंट, दिस मेकिंग नोट्स राइट इन योर नोटबुक। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।